सूखे के कारण सारे जानवर मरने लगते हैं। बंदर सभी जानवरों को बचाने की सोचता है। वह पानी की तलाश में निकल पड़ता है। चलते चलते वह एक ऊंची पहाड़ी तक पहुंचता है। पहाड़ी की छोटी से नीचे देखने पर उसे एक बांध दिखाई देता है जिसने सारा पानी रोक रखा होता है। बंदर चट्टानों के पास जाता है और वहाँ एक बड़ा पत्थर देखता है। वह पत्थर को धक्का देता है। पत्थर लुढ़कता हुआ बांध से टकराता है और बांध टूट जाता है। इससे पानी बाहर निकलकर जानवरों तक पहुंचता है। सभी जानवर पानी पीकर राहत महसूस करते हैं। कुछ समय बाद उस जगह पर पेड़ पौधे उगने लगते हैं और वह इलाका फिर से हरा भरा हो जाता है। फिर भी किसी ने लाइक नहीं किया।